15 जनवरी के दिन दिल्ली के हवाई अड्डे पे एक हवाई जहाज खड़ी थी जो कि दिल्ली से गोवा जाने वाली थी, लेकिन भारी कोहरे के कारण ये जहाज 13 घंटे लेट हो गई थी। तभी जहाज का पायलट आता है और वो अनाउंसमेंट करता है कि ये जहाज अभी कुछ देर और लेट होने वाली है। इतना सुनते ही फ्लाइट में बैठा साहिल नाम का एक आदमी गुस्से से उठता है और पायलट को 2 झापड़ जड़ देता है। हम कितनी देर से बैठे हैं? और पायलट से कहता है कि फ्लाइट उड़ाना है तो उड़ाओ, नहीं तो इसका दरवाजा खोल दो ताकि यात्री बाहर निकल सके, क्योंकि 13 घंटे से सभी यात्री इसी जहाज के अंदर बंद थे। इसके बाद इस आदमी पे कार्रवाई किया गया और इसे गिरफ्तार कर लिया।